भैया एक गोल्ड फ्लैग बांध दे दो। हमारे पास तो मेरे लिए पैसे रहते नहीं और यहाँ पे सिगरेट पी रहे हो। फिर मेरे लिए एक विमल लो। एक विमल भी दे दो। कितने हुए? 20 रुपए। हो गए भैया। भैया दो कोल्ड कॉफी दे दो। कितने हुए भैया? 300। हो गए भैया। भैया एक कोक दे दो। एक नहीं दो। दो दे दो। और एक रेड बुल भी दे दो। दो दे दो। कितने हुए भैया? 535। देखिए भैया इसमें करें ना आवाज आई ना पैसे की 500 रुपए। अबे मेरे पास तो मशीन ही नहीं है।